Welcome back to my channel. My name is Krishangi Arora and today's video, we don't know the topic. I mean, sorry, we don't know the title. But ऐसे ही सोचा वीडियो बना लेते हैं इसके चैनल के लिए वीडियो बनाया जो आप जरूर देखिएगा लिंक इन बायो चल बक एंड अभी मेरे चैनल के तो हम इससे ब्लाइंड फोल्ड करेंगे और ये मुझे कोई प्रोडक्ट स्मेल कराएगी जो मुझे गेस करना है. कुछ इनाम कुछ प्राइज नहीं, सस्ता वीडियो एकदम. तो बहुत नॉर्मल सा रखेंगे एंड ये मुझे कुछ स्मेल कराएगी जो मुझे गेस करना है. मैं इसको कराऊंगी जो इसको गेस करना है. प्रोडक्ट प्रोडक्ट्स कैन बी एनीथिंग. आई एम सेइंग एनीथिंग एनीथिंग. ये क्रीम तेल उठा के रख दिया, कुछ भी प्रोडक्ट्स आपको सुंगा सकते हो, कुछ भी. ओके एंड हाँ वे तीन तीन करके करेंगे क्योंकि ये वीडियो बोरिंग ना हो, पर ब्लाइंड फोल्ड करेंगे. तो लेट्स गो, उसके बाद मैं टाइटल सोचती हूँ वीडियो का. तो मैंने इसको ब्लाइंड फोल्ड कर दिया है. पहले मेरी बारी है. ऑफकोर्स जिसका चैनल है वो सबसे पहले जाएंगे, उसके चैनल पर भी पहले गई थी. तो अब मैं प्रोडक्ट इसको स्मेल करवाने वाली हूँ. तो लेट्स गो. चीटिंग करेगी तो पकड़ी जाएगी. मैं रिकॉर्ड कर रही हूँ चीज. सो वाओ. ओके तो लेट्स गो. आई एम टेकिंग अप द मामा अर्थ हैशटैग फोर फिंगर हेयर टेस्ट चैलेंज. ओके सो आई एम गोइंग टू इंटरप्ट हियर बिकॉज आई रियली नीड टू मेक एन इम्पॉर्टेंट talk over here, as you can say. So monsoon has really started and my hair has become dry, fizzy and also somewhere rough. So as I have taken haircut like a long time back because of the split end issues, and of course I knew when monsoon comes it is very difficult for me to handle my hair as it is very damn fizzy and rough, but I really need to look out for a solution. But I have seen one solution which could definitely help me and also you if you use this product. So I'm going to introduce you to my new BFF in the monsoon climate, where I can protect my hair from being dry, fizzy and rough. So what is that product? I'm going to introduce you soon. Let's go. So here is my monsoon BFF for my hair, and that is the Mama Earth Curd Smoothening Shampoo, which contains of curd and keratin and up to 100% smoother and shinier hair, and it is made for all hair types. And here is the curd smoothing conditioner with curd and keratin for smooth and shiny hair. Also the combo of this is too good, I think, and I'm going to try this and I'm going to see the result and I'm going to show you my hair before and after using the shampoo and conditioner. So I'm very excited. So let's go. Mama Earth Curd Smoothening Shampoo with curd and keratin gives 9x smoother hair, and the conditioner helps in the keratin. It removes harmful toxins and it gives natural and smoother hair. It is made certified and gives 5x shinier and softer hair. The conditioner deeply conditions and nourishes.
ओके सो दिस इज द आफ्टर लुक ऑफ माय हेयर आफ्टर वॉशिंग इट एंड इट फील सो सॉफ्ट नाउ यू कैन सी देयर इज नो हेयर ओवर हियर सो बिफोर व्हेन आई वाज मेकिंग दिस वीडियो आई कुड सी दैट माय hair was fully tangled rough and now it's not like that at all after using the mama earth's curd shampoo with keratin and curd and mama earth's curd conditioner with keratin and curd so as you can see my hair is shiny and it doesn't feel rough at all and this is the result after one go and imagine after if you use it like a lot of times like in the week 2 to 3 times the hair will become very nice so yeah wow I am a fan of this product and I'm going to use it as long as I can because I think it's going to get over so you can buy this product on Amazon on Purple on Flipkart on Nykaa and also on Mama Earth's website and Mama Earth's app also use my coupon code krishangi2023 to get 20% off on your purchase and if you find Mama Earth's product on your nearby offline stores do comment below and let me know every time you buy from them Mama Earth will link your order on the website to the tree they plant by 2025 Mama Earth is aiming to plant 1 million trees as a initiative so it is plant initiative and also as I told you if you see the products on Amazon Purple Nykaa Flipkart and in the offline stores near you please do comment down below so what are you waiting for order this it will remove all the roughness from your hair and hashtag you can also take the hashtag 4-finger hair test challenge so what are you waiting for order yours now and have a smooth keratin and happy hair क्या बोल रही है यहाँ करना अच्छा पक्का पर वो तो तेको गैस करना है ना प्रोडक्ट क्या है हाँ तो मैं यहाँ का स्मेल करू गैस का क्या है अरे हाथ पे लगा ना मैं चार बार स्मेल कर सकती हूँ हाथ पे अरे ठीक से नहीं लगाई हाँ ठीक से लगा रही हूँ कर स्मेल ऐसे एक बार रोल ऑन जैसा लगा तो नाक पे लगा ये स्मेल से इसके प्रोडक्ट में कोई स्मेल नहीं है सच में क्यों कैसे नहीं है कोई स्मेल ही नहीं आई भैया हाथ में लगा दो सो स्मेल क्यों नहीं आ रही मुझे नाक तो बंद नहीं है ना नहीं मुझे सर यार ये तो ऐसा पता क्या लग रहा है मुझे जो मॉस्किटो वाला होता है ना चीटिंग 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 करता है तू उसके नीचे क्यों लगा रही है मुझे अरे अब बड़ा हॉट है जल्दी गैस कर टिक टिक वन चालू हो जाएगा मुझे तो वही लग रहा है मॉस्किटो रिपेयर का होता है ना क्योंकि तूने वैसे खर्चा बता सही कि नहीं खोलू हाँ क्रीम प्रोडक्ट को पता चल जाते पहले मुझे रोल ऑन लगा ये गुड नाइट को लगा दे प्लग के अंदर रात को वरना मच्छर काटेंगे काम भी करा हाँ यार मुझे ऐसा लगता है ना इसको पता था कि गुड नाइट है अब तो बोलेगी ना
बोलती है प्रोडक्ट सूंगा क्या बेवकूफ है यार वैसे मैं गुड नाइट का वो निकाल के तेरे को सूंगा सकती थी बट बहुत ऑब्वियस हो जाता तो हो ही जाता हाँ तो क्या सूंगा रही है अरे वेट कर ये मेरा कबर्ड खोल ली है मेरे को सुनाई नहीं मुझे डुड्डा पड़ेगा क्या बोली डुड्डा मुझे लगता है हम ही दोनों ये वीडियो देख के हंसेंगे बस और कोई टू डे थ्री डे फोर देख कबर्ड बंद की नहीं खुला अरे क्या लड़की है मुझे क्या मतलब फील करना है कि सूंघना है बोल रहे हो आप कुछ भी गाइस मैं जो प्रोडक्ट लेके आई हूं लॉक है लॉक फुल ओके जल्दी कोशिश कर रही कैश खुल जाए पर ये सील लॉक है मुझे चेंज ये प्रोडक्ट खोलने मुझे खांसी आ गई मैं खोलू नहीं खुलेगा BTS लेना है ले ले तो क्या रेडी बैठी हूँ ये कोई क्रीम है 100% चलो पक्का बहुत अरे कितनी बार बता दी दो ही बार होता है मुझे नहीं पता है मुझे मत पूछो ना चलो ये रॉन्ग है आपका आंसर रॉन्ग है तो खोल ना किसका वेट कर रही है तो खोल ये लिपस्टिक है तेरे दोस्तों भी लग गए क्या इतना बिजी थी मेरा ओके गाइस कुछ लोग घर आते इसने मेरे नाक के इधर लिपस्टिक लगाया आज ओके कुछ लोग घर पे आते हैं और पूरा खोल देते हैं जैसे मतलब ओके ओके तो अब मेरी चांस है अब मैं इस पे रिवेंज लूंगी मैं फिर से जीतूंगी हाँ धूम तो ना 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 धूम तो ना एक्चुअली मैंने वीडियो चालू नहीं किया ये अकेले बात कर रही सो नेक्स्ट प्रोडक्ट इज दिस इसको सब दिख रहा है आवाजें आ रही हैं ऐसे आवाजें आ रही हैं गाइस जिसको भी जिंदगी में खुजली आया है वो कम करे रेडी हूँ मैं जल्दी बोल ये परफ्यूम की स्मेल है यार एक और बार सूंघूंगी पर मैं परफ्यूम का नाम नहीं बोलूंगा परफ्यूम नहीं ये मुझे मालूम नहीं कि इससे परफ्यूम अरे क्या था हो गया जल्दी बोल पता है बर्फ पड़ने वाली ये मैं समझ गई तेरे उधर ना वो व्हाइट कलर का रखा है ना जिसमें रिंग्स लगे हैं जब तक वो सर्दी होती है तो तू स्मेल करती है ये विक्स वेपर अब बोल रही है क्या लड़की है नहीं रुको शायद ये परफ्यूम है
क्योंकि इसने भी बंद किया वो परफ्यूम का. हाँ, हाँ. तेरे को वही लग रहा है. हाँ ये परफ्यूम क्या था. खुजली भगाई है सिर्फ 2 सेकंड में और आपके मुंह पे डाल दिया. 01 01 0 सुनने तो दे. क्या है सुनने का तो चैलेंज है. अबे ये मेरे को पता है मामा अर्थ का है वो लिक्विड जैसा हेयर ऑयल. गारंटी गारंटी हेयर ऑयल है. नहीं नहीं एक सेकेंड वापस से सुनना. तुम्हें डॉग जैसा क्यों सुनती हूँ. सच में ये मामा अर्थ का है लिक्विड ऑयल. कुछ तो लिक्विड ऑयल है ये ना. बचपन में मम्मी हाँ. जब हमको सर्दी होती थी ना तो नाक में डालते थे ना वो वैसा स्मेल. क्या बट ये मामा अर्थ का है. खोलू राइट टू जोर से बोल. कैंडिड क्रीम लो. किस चीज का क्रीम है गाइस. दिस इज कैंडिड क्रीम जिसको पता है क्या है. तुझे पता है क्या यूज करती. चमक चमक सफेदी मेरे हाथ में. तू अभी तक ऐसी है ना. गुड गर्ल. ओके ओशीन यू रेडी. आई एम रेडी. अरे जाना पहचाना स्मेल है. बोल बच्चे क्या है. बोल ना. बोलती क्यों नहीं. हाँ हाँ फील कर ले. ये लास्ट टाइम है. वो थोड़ा भी थोड़ा सा और स्मेल वो कर रहा है पता कौन सा. मैं एयर फ्रेशनर का स्मेल है ये. नहीं तो साबुन से धोने वाले क्या बोलते बर्तन धोने वाला. चल जल्दी टाइम नहीं है यार. इसको बहुत जाना पहचाना स्मेल है मुझे. टिक टिक वन. ये वॉशिंग पाउडर है. नाम होता है. अरे नहीं ये चीटिंग है. नाम होते कितने दुनिया में होते हैं. वॉशिंग पाउडर खोल दे रहा है स्मेल जा रहा है. हाँ और क्या एक ही चीज होगी ना. नहीं तूने ये खिचड़ी बनाई है. बता. नहीं ये वॉशिंग पाउडर है. लगाओ. हाँ मुंह पे. नहीं ला रही है. डन खोल दे चल. सो इसमें मैंने मिक्स किया है टाइड हार्पिक और एयर फ्रेशनर. ठीक है हाफ पॉइंट. हाँ वन एंड हाफ. एयर फ्रेशनर भी मैंने कहा है. एंड शी इज लुकिंग सो ब्यूटीफुल. एयर फ्रेशनर भी बोला था और मैंने वॉशिंग पाउडर भी कहा था तो मैं ये चैलेंज देती हूँ. हम मुझे मिलता फन फॉर अस टू मेक दिस वीडियो. आई डोंट नो ये देखने में कैसा. गिरा ना मत भाई वॉशिंग पाउडर. तब तक आप हैंड्स पेच कर रहे हैं. ओके मैंने वॉशिंग पाउडर जब मैं सॉरी भाई गिरा थी. ओ ये टाइटल क्या है. टाइटल इज गेस द स्मेल चैलेंज. थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. Watching and अगर आप वीडियो के यहाँ तक पहुँचे हो तो बहुत बड़ी बात है. बहुत बड़ी बहुत ज़्यादा बड़ी बात है. मिलते हैं.
बाय, जरूर जल्दी बाय।